मेरे पापा आ गए। चलो पापा। पापा की गाड़ी आ गई। चलो पापा। मम्मी मेरे पापा नहीं आए। प्यारी आ जाएंगे। अरे आ जाओ, तुम्हारे पापा आ गए, जल्दी से आ जाओ। मैं कोई भी दवा नहीं लूंगा। दवा नहीं लोगे तो फिर इंजेक्शन लगेगा। मेरा भी दवा पीने का मन नहीं कर रहा। ये बच्चा भी दवा ठीक से नहीं लेता, तो इसे भी इंजेक्शन लगाना पड़ेगा। दवा बहुत कड़वी थी पर मैंने पी ली है। शाबाश, मैं तुमको लॉलीपॉप दूंगा। अरे बच्चों सुनो, जिनको भी चॉकलेट खाने चलना है वो ट्रेन में बैठ जाओ। मम्मा मुझे चॉकलेट खाना है, जल्दी से गाड़ी में बैठ जाती हूँ। आंटी मुझे भी चॉकलेट खाना है, जल्दी से गाड़ी में बैठ जाता हूँ। आंटी चॉकलेट तो मैं भी खाऊंगा, जल्दी से गाड़ी में बैठ जाता हूँ। आंटी आंटी मेरी मम्मी की तबीयत बहुत खराब है, मुझे भी चॉकलेट खाना है, मुझे भी अपने साथ ले चलो। बेटा पहले सभी अच्छे लोगों को वीडियो पर लाइक करना होगा, तभी लेकर जाऊंगी।